सिर्फ 1 चम्मच रात को पी लीजिए। छाती में जमा हुआ कफ और बलगम मल के रास्ते या मुंह के द्वारा बाहर निकल जाएगा और बिल्कुल साफ हो जाएगा। 1 चम्मच ही काफी है, दूसरी बार लेने की जरूरत नहीं होगी। आपको करना क्या है, 1 चम्मच लीजिए, उसमें थोड़ा घी डालिए, हल्का सा शहद, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर, नमक, हींग और हल्दी पाउडर डालकर हल्का सा गर्म कर लीजिए। इसके बाद बस इसे रात को पी लीजिए। उसके बाद न पानी लेना है न कुछ और खाना है। अगली सुबह आप देखेंगे कि गला बिल्कुल साफ है और छाती से कफ पूरी तरह निकल चुका है। और सबसे अच्छी बात, इसे आप पूरे परिवार को दे सकते हैं।